फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है एक कमरा में पंखा चल रहा है तो कमरे की वायु का तापमान, तो कमरे की वायु का तापमान बढ़ेगा क्योंकि जब पंखा चलेगा तो वायु जो है दीवार से टकराएगा जिससे उसका तापमान बढ़ जाएगा, तो इसलिए वायु का तापमान बढ़ता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कमरा में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरा का तापमान, तो ऑब्वियस सी बात है कमरा का तापमान बढ़ेगा क्योंकि थर्मोडायनामिक्स के हिसाब से कोई भी जो मशीन होता है वो 100% इफ़िशियंट नहीं होता है। ठीक है, तो इसलिए जब वो मेरा रेफ्रिजरेटर है, रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर जो और रूम को ठंडा करना चाहेगा तो और ज़्यादा चलेगा। ज़्यादा चलने की वजह से वो इतना ज़्यादा गर्म हो जाएगा कि वो अपना हीट भी कमरा में कमरा की वायु में छोड़ने लगेगा। इसलिए जो कमरा है मेरा वो कमरे का जो वायु का तापमान है वो बढ़ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी चुंबक को गर्म करने पर उसका चुंबकता नष्ट हो जाता है। जब हम किसी चुंबक को गर्म करते हैं तो उसका जो चुंबकत्व होता है वो नष्ट हो जाता है। ठीक है, तो कृत्रिम चुंबक का खोज किसने किया था? तो कृत्रिम चुंबक का खोज किया था ब्रिटिश वैज्ञानिक थे विलियम गिवर गिलबर्ट ने किया था। कब किया था? तो 1600 ईस्वी में किया था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान घटता है। अगर आप पृथ्वी तल से ऊपर जाइएगा तो भी गुरुत्वीय त्वरण का मान घटेगा, पृथ्वी तल के नीचे जाइएगा तो भी गुरुत्वीय त्वरण का मान घटता है। गुरुत्वीय त्वरण मतलब स्मॉल जी का मान कितना होता है? 9.81 मीटर पर सेकेंड होता है। ठीक है, इसका जो मैक्सिमम मान होता है वो ध्रुव पर होता है और विषुवत रेखा जो होता है विषुवत रेखा पर सबसे कम होता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा होता है ध्रुव पर और सबसे कम होता है विषुवत रेखा पे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है भूमध्य रेखा से ध्रुव हो गए, हाँ, ध्रुव की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ेगा क्योंकि ध्रुव पर गुरुत्वीय त्वरण का मान मैक्सिमम होता है। भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाएगा तो गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है कि यदि पृथ्वी पर वायुमंडल ना हो तो दिन की अवधि क्या होगी? तो अगर पृथ्वी पर वायुमंडल ना होगा तो दिन का अवधि कम हो जाएगा। ठीक है, झरने से जल गिरता है तो उसका तापमान बढ़ जाता है। ठीक है, जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जल का रासायनिक सूत्र होता है H2O और जल का जो रासायनिक नाम होता है हाइड्रोजन ऑक्साइड। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रॉकेट किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो रॉकेट संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे कार्य करता है। ठीक है, तो रॉकेट की खोज किसने की और कब की? तो रॉकेट की खोज 16 मार्च 1926 को रॉबर्ट हचिंग्स गोडार्ड ने किया था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है उत्प्लावन संबंधित वैज्ञानिक है, तो ये वैज्ञानिक कौन है? आर्किमिडीज। इनका जो जन्म हुआ था 288 ईस्वी इटली में हुआ था। ठीक है, ये एक यूनानी वैज्ञानिक थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है लोहा में जंग लगने पर उसका भार क्या होता है? तो जब लोहा में जंग लगता है तो उसका भार बढ़ता है। अब लोहा में जंग क्यों लगता है? लोहा में जो जंग है वो ऑक्सीकरण के कारण लगता है। ऑक्सीजन और नमी के संपर्क में आने के कारण लोहा में जंग लगता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाला उतार चढ़ाव क्या कहलाता है? किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाला उतार चढ़ाव क्या कहलाता है? डपलर प्रभाव। क्या कहलाता है? डपलर प्रभाव। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं, किसका कथन है? तो कॉपरनिकस का कथन है कि पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं। किसने कहा था? तो कॉपरनिकस ने कहा था। ठीक है, ग्रह की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो ग्रह की गति का नियम केपलर ने प्रतिपादित किया था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है तारों व सूर्य की ऊर्जा की स्रोत है, तो नाभिकीय संलयन से तारों और ऊर्जा का स्रोत है। ठीक है, तारों और ऊर्जा का स्रोत है तारों और सूर्य का, वो कौन है? नाभिकीय संलयन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है जब कांच की छड़ को रेशम हो गया, यहाँ पे रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ धन आवेशित हो जाता है। जब कांच की छड़ को हम रेशम से रगड़ते हैं तो क्या हो जाता है? छड़ धन आवेशित हो जाता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज ने की थी।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जब किसी वस्तु को धन आवेशित किया जाता है तो वह इलेक्ट्रॉन होता है। देखिए, जब कोई धन आवेशित होगा तो इलेक्ट्रॉन खो देगा। जब वो ऋण आवेशित होगा तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक क्या होगा। दाब बढ़ेगा तो बर्फ का गलनांक घटेगा, दाब बढ़ेगा तो बर्फ का गलनांक घटेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है एक लिफ्ट समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें स्थिति व्यक्ति का भार होगा अपरिवर्तित रहेगा। जब भी समान वेग से ऊपर या नीचे जाएगा तो व्यक्ति का जो भार है वो अपरिवर्तित रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है रक्त हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व उपस्थित होता है। तो इसमें लोहा उपस्थित होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पश्चुराइजेशन का क्या अर्थ है। तो इसका यह अर्थ है कि 62 डिग्री सेल्सियस पर 20 मिनट तक दूध अथवा जल को गर्म करना पश्चुराइजेशन कहलाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है जब कोई वस्तु ऊपर से गिराया जाता है तब उसका भार परिवर्तनशील होता है। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराया जाता है तो उसका जो भार होता है वो परिवर्तनशील होता है, यानी बदलता है। अब अगला क्वेश्चन कह रहा है विटामिन B6 की कमी से मानव में होता है। तो विटामिन B6 की कमी से मानव में अल्परक्तता होता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस माय वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाइए और अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।